फ्रेंड्स नमस्कार। कल्याण वेलनेस में आपका एक बार फिर स्वागत है। जो मैं जूम पे सेशंस लेता हूँ वेलनेस के, आज हम उसी के लिए ऊपर वीडियो बना रहे हैं। पहली वीडियो में मैंने साइंटिफिक क्लैपिंग का बताया और लंग्स पॉइंट का। इस वीडियो में हम मर्मा थेरेपी के ऊपर थोड़ा सा प्रकाश डालेंगे और मैं आपको सिखाऊंगा कि आप मर्मा थेरेपी कैसे खुद कर सकते हैं। मर्मा थेरेपी जो है वो हमारी सबसे प्राचीन चिकित्सा पद्धति है जिसका उल्लेख वेदों में मिलता है। बीच में ये विद्या जो है वो मिसयूज़ होने लग गई थी, तो ये हमारी विद्या जो है भारत में लुप्त हो गई थी। तो डॉक्टर एस.के. जोशी जो एलोपैथी के डॉक्टर हैं और खुद एमडी हैं, वो सर्जन हैं, उन्होंने अपने ऊपर 20 साल रिसर्च करके इन पॉइंट्स को दोबारा रीडिस्कवर किया। इसमें हम अपना हेड से लेके नाभि तक के पॉइंट्स को विदिन 5 मिनट्स स्टिमुलेट कर सकते हैं। इसको कहते हैं सिंपल मर्मा टेक्निक। इसमें फिर एक आगे एडवांस भी है, प्राणायाम वगैरह वो मर्मा में करवाते हैं। और क्योंकि हमारे शरीर के ऊपर अराउंड 107 जो हैं पॉइंट्स हैं, जो इसमें कोई अति सूक्ष्म हैं, कोई सूक्ष्म हैं, कोई स्थूल हैं। तो मैं आपको यहाँ पर एक सिंपल मर्मा टेक्निक बताऊँगा जिससे आप अपने हेड से लेकर नाभि तक के पूरे ऑर्गन्स को आप एक्टिवेट कर सकते हैं। तो इसमें सबसे पहले हम शुरू करेंगे, हम अपने सारी उंगलियों को मिलाएंगे तो ये बनेगी समान मुद्रा। जैसे मैं अपनी वीडियोस में भी बताता हूँ, ये आपके पांचों एलिमेंट्स बैलेंस हो जाएंगे। एक लेज़र का काम करेगी। कहीं भी आपको पेन हो आप वहाँ उसको हल्का सा रब कर सकते हैं और जब आपकी पेन ख़त्म हो जाए तो आप इसको ओपन कर सकते हैं। तो सबसे पहले अधिपति मर्म। अधिपति जो है मतलब जो सिर जो है वो आपका राजा है। जब तक सिर उन आर्गन्स को कमांड नहीं देगा आपके आर्गन्स काम नहीं करेंगे। जैसे अभी आपने राजू श्रीवास्तव केस में देखा कि उसके बाकी आर्गन्स ठीक चल रहे थे, जो उनका हेड एरिया था वो उसको रिस्पॉन्ड नहीं कर पा रहा था। तो इसमें हम जहाँ गुच्छा बनता है इसमें 7 बार प्रेस करेंगे सांस छोड़ते हुए। सांस छोड़ते हुए इसलिए हम कहते हैं क्योंकि सांस छोड़ते हुए आपका प्रेशर प्रॉपर पड़ता है। दूसरा मर्म बिंदु हमारे कंधे के ऊपर है, इसको कहते हैं अंश मर्म। जो जेंट्स हैं वो राइट हैंड से शुरू करेंगे, लेडीज़ लेफ्ट हैंड से। जब भी हमारे पास कोई पेशेंट आता है तो अगर हम मर्म चिकित्सा उसको दे रहे हैं तो हम जेंट्स को राइट हैंड से शुरू करते हैं, लेडीज़ को लेफ्ट हैंड से। ये ईश्वर का विधान है, इसमें हम कुछ नहीं कर सकते। ये 2 उंगली आपके सपोर्ट के लिए होंगी। हम 3 उंगली से यहाँ आपका एक डिप बनता है कॉलर बोन के ऊपर, इसको हम नीचे की तरफ प्रेस करते हैं 7 बार सांस छोड़ते हुए। 1 2 3 4 5 6 7। ये हार्ट के लिए भी बहुत यूज़फुल है और सर्वाइकल के लिए। 1 2 3 4 5 6 7। ईश्वर ने आपका पूरा शरीर नापा हुआ, तो हम ये 4 उंगली का एक मैयर लेते हैं। एल्बो जॉइंट से 4 उंगली ऊपर एक मर्म बिंदु आनी और उसके ऊपर 4 उंगल आनी और उर्वी। तो हम एल्बो जॉइंट से ऊपर 4 उंगल मिडल फिंगर की सीध में, क्योंकि यहाँ आपकी हार्ट की मेरिडियन है। थंब से इसको प्रेस करेंगे 7 बार सांस छोड़ते हुए। 1 2 3 4 5 6 7। जो एक तरफ बाजू में करेंगे वही दूसरी तरफ क्रिया करेंगे, दोनों को बैलेंस करने के लिए। 1 2 3 4 5 6 7। 4 के ऊपर 4। सात बार प्रेस करेंगे सांस छोड़ते हुए। 4 के ऊपर 4। ये आपके लंग्स के लिए, ऑसिफेगस के लिए, आपकी फूड पाइप के लिए, आपके सारे सिस्टम को क्लीन करने के लिए बहुत यूज़फुल है ये मर्म बिंदु। अगला पॉइंट बहुत ही इम्पॉर्टेंट है, ये शुगर के लिए काम आता है। इसको कहते हैं कूपर मर्म।
यहाँ हम अंगूठे से ये यहाँ जहाँ हमारी हड्डी निकलती है एल्बो जॉइंट्स की, वहाँ अंगूठा रखेंगे। एल्बो जॉइंट ये जो आपकी इंडेक्स फिंगर है वो क्रीज में आएगी। जहाँ ये 2 फिंगर आएंगे इससे हम 7 बार सांस छोड़ते हुए प्रेस करेंगे। जिनको शुगर है वो 2 से 3 बार भी दिन में कर सकते हैं। एल्बो जॉइंट से 1 उंगली नीचे, यहाँ आप हल्का सा पेन होगा, अगर आपको पेन होता है तो वो राइट पॉइंट है। इसको सांस छोड़ते हुए 7 बार प्रेस करेंगे। जब सर्वाइकल के हमारे पास पेशेंट आते हैं तो हम उनको प्रेस करते हैं यहाँ पर कहीं, जब उनकी एकदम चीख निकलती है तो हमें पता लग जाता है कि वो पॉइंट राइट हैं, तो हमें उन्हीं पॉइंट्स को स्टिमुलेट करना होता है। हम धीरे धीरे उनको 1 सीटिंग में, 2 सीटिंग में, 5 सीटिंग में, 10 सीटिंग में उनको, क्योंकि सर्वाइकल के लिए सिर्फ आपको एक्सरसाइज ही काम आएंगी या एक्वा प्रेशर, इसमें और एलोपैथिक दवाई कोई काम नहीं आएगी। यहाँ पर दूसरी तरफ करेंगे। यहाँ इंडेक्स, आपकी जो इंडेक्स फिंगर है वो क्रीज में आएगी। ये आउटर हो गया, ये इनर। यहाँ आपको हल्की सी पेन होगी। 1 2 3 4 5 6 7। फिर एल्बो जॉइंट से 4 उंगली नीचे, इंद्रवस्ती। आपकी बॉडी के अंदर 70 to 80% फ्लूइड है। ये आपकी पूरी बॉडी के फ्लूइड्स को, जैसे इसके नाम से विदित है, इंद्रवस्ती, तो ये आपको वाटर को, आपकी बॉडी के वाटर को पूरे तरह बैलेंस करेगा। इसको 7 बार प्रेस करेंगे सांस छोड़ते हुए। दूसरी तरफ 1 2 3 4 5 6 7। उसके बाद बहुत इंपॉर्टेंट मन में इसको कहते हैं मनी बंद, जहाँ बहनें चूड़ी पहनती हैं। इसको हम हल्का सा रब करेंगे दोनों हाथों से। यहाँ हमारे मेल्स हों या फीमेल्स हों, हमारे सारे रिप्रोडक्टिव ऑर्गन्स हैं यहाँ पर, जिनको भी कोई भी प्रॉब्लम हो वो उससे ऑटोमेटिक रिलीफ हो जाएगा। थंब और आपकी मिडिल फिंगर से हम रिस्ट को पकड़ेंगे, 7 बार क्लॉकवाइज और 7 बार एंटी क्लॉकवाइज घुमाएंगे। ये पूरे ब्रेन को रिलैक्स करने के लिए बहुत ही यूज़फुल है। आप कभी भी कर सकते हैं जब आपको स्ट्रेस लगे। 1 2 3 4 5 6 7 राउंड। 1 2 3 4 5 6 7। आप थोड़ा सा ऊपर नीचे इसको कर सकते हैं, हाथों को सूक्ष्म क्रियाएं कर सकते हैं। दूसरी तरफ क्लॉकवाइज और एंटी क्लॉकवाइज 7 बार घुमाएंगे। 1 2 3 4 5 6 7। 1 2 3 4 5 6 7। उसके बाद बहुत इंपॉर्टेंट मम है जिसको कहते हैं शिप्र मम, जहाँ हमारी दादी नानियाँ मसाज किया करती थी। ये थ्रोट के लिए, आपके लंग्स के लिए, जिनको बलगम थोड़ी ज़्यादा बनती है, खांसी ज़ुकाम, यहाँ पर एक हमारी गद्दी बनती है, हम इसको हल्का सा मसाज करेंगे और थंब से इसको 7 टाइम्स प्रेस करेंगे। 1 2 3 4 5 6 7। हैंड चेंज। 1 2 3 4 5 6 7। अब हमने जो क्रिया किया हम उसको लॉक कर लेंगे, मीन्स आपको उसका पूरा बेनिफिट मिलेगा, चाहे जेंट्स हों चाहे लेडीज़ हों। हम राइट हैंड से 3 बार अपने सिर के ऊपर से हाथ क्लॉकवाइज घुमाएंगे और इसको 3 बार टैप करेंगे यहाँ पर मिडल में, और 5 बार हम इसको अपने इस पॉइंट को, सेंटर पॉइंट को दबाएंगे। ये आपका हार्ट का पॉइंट है, तल हृदय इसको बोलते हैं। 1 2 3। 3 बार इसको टैप करेंगे। इसको 5 बार प्रेस करेंगे। तो जो भी आपने क्रिया की इसका आपको पूरा बेनिफिट मिल जाएगा। आप इसको सुबह कर सकते हैं, शाम को कर सकते हैं। जो शुगर के जिनको, वो दिन में 3 से 4 बार ये वाला पॉइंट कर सकते हैं। तो आशा करता हूँ ये वीडियो आपको पसंद आई होगी।
आप बेल आइकन को दबाएं, मेरे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें। आप सब लोग स्वस्थ रहें, हंसते खेलते रहें। नमस्कार।